गाइस, आप इस लड़के को जानते हो, ये चॉकलेट की मदद से बहुत अच्छा आइटम बना देता है। दोस्तों, आज इसकी दुकान पर एक कस्टमर आकर बोलता है, तूने मेरे ताई 2 चेरीज बना दी तो मैं तुझे 5 करोड़ रुपए दूंगा। दोस्तों, ये 5 करोड़ का नाम सुनकर घबराता है। दोस्तों, फिर ये चॉकलेट से सब तैयारी करने लगता है। तैयारी करने के बाद दोस्तों फिर ये चॉकलेट से इसकी पत्ती बनाने लगता है। पत्ती बनाने के बाद दोस्तों इस पर पेंट करने लगता है। पेंट करने के बाद दोस्तों फिर ये एक पत्ता बनाने लगता है। पत्ता बनाने के बाद दोस्तों देखते हैं चेरीज बना पाएगा। उसे देखने से पहले आप भी अपने पापा से अच्छा प्यार करते हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों, जब ये लास्ट में बनकर तैयार होती है दोस्तों, ये 5 करोड़ रुपए जीत गया होता है।